नमस्ते, मेरा नाम है गिरीश सिद्धराम शिंदे और आज के इस रोटरी कंप्रेसर के प्रैक्टिकल सेशन में आप सभी का स्वागत है। अभी आपको स्क्रीन पे जो कंप्रेसर नज़र आ रहा है उस कंप्रेसर को स्टेशनरी ब्लेड टाइप रोटरी कंप्रेसर कहते हैं या फिर स्टेशनरी वेन टाइप रोटरी कंप्रेसर कहा जाता है। इस प्रकार के जो रोटरी कंप्रेसर है वो छोटे कैपेसिटी के विंडो एयर कंडीशनर या स्प्लिट एयर कंडीशनर में इस्तेमाल होते हैं। अभी हम यहाँ पे कंप्रेसर के जो बेसिक पार्ट्स है उसको आइडेंटिफाई करेंगे। तो शुरू करते हैं सक्शन लाइन से। तो आपको यहाँ पे ऊपर जो नज़र आ रही है इसको हम कहते हैं सक्शन लाइन। ये जो सक्शन लाइन है उसका एक एंड जो है वो इवापोरेटर से कनेक्टेड होता है और दूसरा एंड जो है वो एक्यूमुलेटर के साथ में कनेक्टेड होता है। सक्शन लाइन इवापोरेटर का गैस एक्यूमुलेटर में लेके आती है। नेक्स्ट जो पार्ट है ये सिलेंड्रिकल जो छोटा सा आपको पार्ट नज़र आ रहा है इसको हम कहते हैं एक्यूमुलेटर। ये जो एक्यूमुलेटर है ये जो लिक्विड आता है इवापोरेटर से उस लिक्विड को होल्ड करने का, उसको रुका के रखने का काम एक्यूमुलेटर करता है। कभी कभी क्या होता है इवापोरेटर के ऊपर अगर हीट लोड नहीं है तो इवापोरेटर में लिक्विड रेफ्रिजरेंट बॉयल ऑफ नहीं होता। अगर इवापोरेटर में लिक्विड रेफ्रिजरेंट बॉयल ऑफ नहीं होता तो ये लिक्विड रेफ्रिजरेंट डायरेक्टली कंप्रेसर में जा सकता है। तो एक्यूमुलेटर जो होते हैं ये एक्यूमुलेटर लिक्विड रेफ्रिजरेंट को होल्ड करने का काम करते हैं जिससे कि सिर्फ और सिर्फ वेपर रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर में जाता है। क्योंकि जो कंप्रेसर होते हैं ये कंप्रेसर सिर्फ और सिर्फ वेपर रेफ्रिजरेंट को कंप्रेस करने के लिए डिजाइन किए जाते हैं। अगर लिक्विड रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर में जाता है तो कंप्रेसर फेल हो सकता है। तो एक्यूमुलेटर में आने के बाद में लिक्विड रेफ्रिजरेंट यहाँ पे स्टोर हो जाता है और कंप्रेसर या बाहर की गर्मी से लिक्विड रेफ्रिजरेंट वेपराइज होते हैं, बॉयल होता है और बॉयल होने के बाद में फिर उस रेफ्रिजरेंट को कंप्रेसर के अंदर भेजा जाता है। तो एक्यूमुलेटर एक ऐसा शेल है, ऐसा डिब्बा है जिसमें लिक्विड रेफ्रिजरेंट को स्टोर किया जाता है और वेपर होने के बाद में ही वो रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर में भेजा जाता है। फिर अगर आप देखेंगे तो इसे हम कहेंगे कंप्रेसर की बॉडी या कंप्रेसर का शेल कहा जा सकता है। इसे कहते हैं कंप्रेसर के लेग्स। इस लाइन को हम कहेंगे डिस्चार्ज लाइन और ऊपर आपको ये जो नज़र आ रहा है इसको हम कहते हैं कंप्रेसर के टर्मिनल्स। यहाँ से कंप्रेसर वाइंडिंग को सप्लाई जाता है। अब इस कंप्रेसर में अगर आप देखोगे तो ऊपर के साइड में इस जगह पे कंप्रेसर की वाइंडिंग होती है और नीचे जो कंप्रेसर है वो कंप्रेसर यहाँ पे होता है और जिसमें एक वेन होती है या फिर इसको हम ब्लेड कहते हैं, एक रोलर होता है या रोलिंग पिस्टन कहते हैं। ये सारे पार्ट्स नीचे के हिस्से में होते हैं। इसके पहले हमने कंप्रेसर का पूरा मॉडल देखा था। अब जो आपके सामने स्क्रीन पे है एक कंप्रेसर का कट सेक्शन है या कटा हुआ मॉडल है। यहाँ पे हम ईच एंड एवरी पार्ट को डिटेल में स्टडी कर सकते हैं। पार्ट को डिटेल में स्टडी करने से पहले पार्ट के हम लोग आइडेंटिफिकेशन कर लेंगे, उसके बाद में हर एक पार्ट को हम डिटेल में स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले आपको ऊपर जो नज़र आ रहा है ये एक्चुअल में ऐसा नहीं होता। कैसे होता है वो आपको ऑलरेडी मैंने पहले दिखाया हुआ है। ये हमने मॉडिफिकेशन करके यहाँ पे एक्यूमुलेटर को फिक्स किया हुआ है। ये जो पार्ट है इसको हम एक्यूमुलेटर कहते हैं और एक्यूमुलेटर के नीचे अगर आप देखोगे तो ये जो पार्ट है इसको हम कहेंगे हाउसिंग, जिसमें सारे पार्ट फिक्स होते हैं। हाउसिंग के बाद में ये जो आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे एम्प्टी स्पेस, इसको हम कहेंगे सिलेंडर बोर। सिलेंडर बोर में यहाँ पे ये जो है इसको कहेंगे हम लोग रोलिंग पिस्टन या रोलर और बीच में जो है इसको कहेंगे एक्सेंट्रिक शाफ्ट। एक्सेंट्रिक क्यों कहते हैं? क्योंकि ये सेंटर से थोड़ा सा हटके है, इसके लिए इसको एक्सेंट्रिक शाफ्ट कहा जाता है। फिर इसके बाद में यहाँ पे आपको नज़र आ रही है इसको एक हम कहेंगे वेन कहते हैं या फिर इसको ब्लेड भी कहते हैं। ये अंदर बार ऐसी मूव करती है और इस वेन के पीछे या ब्लेड के पीछे यहाँ पे एक स्प्रिंग होती है। तो ये सारे कंप्रेसर के बेसिक पार्ट। अभी मैंने कंप्रेसर को घुमा दिया है और घुमाने के बाद में पीछे साइड में आपको यहाँ पे जो नज़र आ रही है ये कंप्रेसर की वाइंडिंग है और वाइंडिंग और इसी को हम स्टेटर भी कहते हैं। और इसके बीच में जो है जिसे अभी मैं हैंडल से रोटेट कर रहा हूँ, तो ये जो रोटेट होने वाला जो पार्ट है इसको हम कहेंगे रोटर। ओके, तो इस टाइप से कंप्रेसर के बेसिक पार्ट हो गए। अभी हम कंप्रेसर का एक्यूमुलेटर स्टडी करने जा रहे हैं। तो स्क्रीन पे जो आपको नज़र आ रहा है एक कंप्रेसर का एक्यूमुलेटर हो गया और ये एक्यूमुलेटर का इनलेट हो गया। अब होता क्या है, ये इनलेट जो है वो इवापोरेटर से कनेक्टेड होता है। तो इवापोरेटर से जो लो प्रेशर लो टेम्परेचर का रेफ्रिजरेंट आता है वो रेफ्रिजरेंट यहाँ से एक्यूमुलेटर में एंटर करता है। एक्यूमुलेटर में एंटर करने के बाद में रेफ्रिजरेंट यहाँ से नीचे आ जाता है। अगर आप देखते हो तो ये जो दो पाइपें आपस में कनेक्टेड नहीं है, इनके बीच में गैप है और बीच में आपको एक फ़िल्टर जैसा कुछ एलिमेंट यहाँ पे नज़र आ रहा है। मैं आपको झूम करके दिखा देता हूँ ये फ़िल्टर कैसे दिखता है। तो यहाँ पे आपको झूम करने के बाद में शायद नज़र आएगा, यहाँ पे एक फ़िल्टर है, एक जाली जैसा मटेरियल है यहाँ पे, जिसको मैंने कट करके सेपरेट कर दिए। तो आप यहाँ पे क्लियरली इस जाली को देख सकते हो। सेकंड चीज़ आपको यहाँ पे नज़र आएगी, ये जाली अगर मैं हटा दूँ यहाँ से तो जाली को निकालने के बाद में यहाँ पे एक
आपको होल्स नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे एक होल है और जाली के नीचे यहाँ पे वगैरह, और इस साइड में भी होल है। सामने का जो पोर्शन है मैंने निकाल दिया, इसके लिए आपको लिमिटेड होल्स जो है वो यहाँ पे नज़र आ सकते हैं। और बीच वाला जो पोर्शन है यहाँ पे, ये पोर्शन जो है वो बंद है, मतलब यहाँ से अगर रेफरेंट आता है तो ये रेफरेंट यहाँ से डायरेक्टली इस पाइप के अंदर नहीं जाएगा। तो नीचे भी एक पाइप है, आपको अभी क्लियर नज़र आएगा। ये जो पाइप है, इस पाइप से डायरेक्टली रेफरेंट इसमें नहीं जा रहा है। अभी ऐसा अरेंजमेंट क्यों होता है? जब इवापरेटर जो है इसके ऊपर लोड नहीं होता, जैसे मैंने पहले भी बताया, इवापरेटर के ऊपर अगर लोड कम है तो उस वक्त में इवापरेटर में जो रेफ्रिजरेंट है वो रेफरेंट बॉयल ऑफ नहीं होता, मतलब उबलता नहीं है। उबलने के बाद में लिक्विड रेफरेंट यहाँ से आने के चांसेस है। तो लिक्विड रेफरेंट अगर आता है तो लिक्विड रेफरेंट इस पोर्शन के ऊपर गिरेगा, जो डायरेक्टली उस लिक्विड रेफरेंट को इस पाइप में जाने से रोकने का काम करता है। मैं आपको फिर से जूम करके दिखा दूँ, ये जो बीच वाला पोर्शन है, ये बीच वाला पोर्शन जो है, यहाँ पे कोई होल नहीं है। तो रेफरेंट अगर आता है तो यहाँ पे टकरा के उस रेफरेंट को साइड में इस होल से या फिल्टर के थ्रू उसको नीचे शेल में जाना होता है। तो इस टाइप के अरेंजमेंट की वजह से लिक्विड रेफ्रिजरेंट जो है वो डायरेक्टली इस पाइप में नहीं जाता, तो वो साइड से होके इस शेल में जमा होना शुरू हो जाता है। तो आप देख सकते हो इस शेल को कैसे होता है, शेल का अरेंजमेंट। तो इस तरीके से इस शेल क्या होता है, यहाँ पे होता है। और जो लिक्विड रेफरेंट आता है, अगर लिक्विड रेफरेंट आता है तो उसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है। पहले यहाँ पे फिल्टर हो जाएगा इस जाली में, फिल्टर होने के बाद में जो लिक्विड रेफ्रिजरेंट है यहाँ पे नीचे जमा हो जाएगा और डायरेक्टली इस पाइप से अंदर नहीं जाएगा। उसके बाद में जब ये लिक्विड रेफ्रिजरेंट धीरे धीरे शेल को भरना चालू करेगा, अगर लिक्विड रेफ्रिजरेंट ज़्यादा है तो, और अदरवाइज अगर वेपर आता है तो वेपर डायरेक्टली शेल में से यहाँ से होते हुए, ये सक्शन पाइप है, यहाँ से होते हुए सीधा वो कंप्रेसर को जा सकता है। लेकिन इनकेस लिक्विड है तो उस लिक्विड को यहाँ पे इस शेल में जमा होना होगा। समझो लिक्विड जमा हो गया तो उसके बाद में कंप्रेसर की गर्मी या बाहर की गर्मी से लिक्विड रेफ्रिजरेंट वेपराइज होगा, और वेपराइज होने के बाद उसकी डेंसिटी कम हो जाएगी, वो हल्का हो जाएगा, और हल्का होने के बाद में जो वेपर रेफ्रिजरेंट है ऐसे होके यहाँ से इस पाइप के थ्रू क्या होगा, कंप्रेसर के अंदर एंटर करेगा। लेकिन डायरेक्टली कोई भी लिक्विड रेफ्रिजरेंट इस पाइप में नहीं जा सकता, क्योंकि बीच में क्या हो गया, एक प्लेट आ गई। इस प्लेट की वजह से लिक्विड रेफ्रिजरेंट डायरेक्टली यहाँ पे तो नहीं जा सकता, लेकिन वो यहाँ पे जो बाकी के होल्स आपको नजर आ रहे हैं, इस होल के थ्रू वो रेफ्रिजरेंट क्या हो सकता है, यहाँ पे होल है, यहाँ पे होल है, तो इन होल के थ्रू ये रेफ्रिजरेंट जो है वो कंप्रेसर के अंदर जा सकता है, लेकिन डायरेक्टली उस पाइप के थ्रू वो नहीं जा सकता। अभी शायद आपको स्क्रीन पे वो होल्स क्लियरली नजर आते होंगे। तो यहाँ ये इनलेट हो गया, इनलेट के होने के बाद में रेफरेंट आ जाएगा यहाँ पे, लेकिन यहाँ से सीधा पाइप में रेफरेंट नहीं जाएगा। तो ये जो 1 2 3 ये सब होल्स है, इस होल के थ्रू वो साइड से शेल में जमा हो जाएगा, और साइड से शेल में जमा होने के बाद में वेपराइज होके, फिर वेपराइज होने के बाद में इस पाइप से वो कहाँ पे जाएगा, कंप्रेसर के अंदर में जा सकता है। अभी हम एक्यूमुलेटर का बॉटम पोर्शन देख रहे हैं। अब होता है क्या है, जो इवापरेटर है, इवापरेटर से रेफ्रिजरेंट एक्यूमुलेटर में आ जाता है। अगर वो लिक्विड रेफ्रिजरेंट है तो लिक्विड रेफ्रिजरेंट इस एक्यूमुलेटर के बॉटम शेल में जमा हो जाएगा, और वेपराइज होने के बाद में जैसे मैंने बताया वैसे वो उसकी डेंसिटी कम हो जाएगी और पाइप के थ्रू वापस चला जाएगा कंप्रेसर के अंदर। अब होता क्या है, इवापरेटर से सिर्फ रेफ्रिजरेंट एक्यूमुलेटर में नहीं आता, तो कुछ ऑयल भी एक्यूमुलेटर में आके जमा हो जाता है। ये ऑयल कंप्रेसर का ही ऑयल होता है। कंप्रेसर का ऑयल कंप्रेशन के वक्त में कंडेंसर में चला जाता है, कंडेंसर से एक्सपांशन डिवाइस से इवापरेटर में आ जाता है, और इवापरेटर से वापस एक्यूमुलेटर में आके जमा हो जाता है। अब होता क्या है, रेफ्रिजरेंट तो वेपराइज होकर पाइप से के थ्रू कंप्रेसर में चला जाता है, लेकिन ऑयल की डेंसिटी ज़्यादा होने के कारण ऑयल एक्यूमुलेटर के बॉटम साइड में जमा होना, एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाता है। तो अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पे आप देखो एक छोटा सा होल यहाँ पे आपको नजर आ रहा है, तो इस होल को हम कहते हैं ऑयल ब्लीड होल। तो अगर ऑयल इसमें जमा हो गया तो ऑयल इस ब्लीड होल से धीरे धीरे ब्लीड करके इस लाइन से कंप्रेसर में जाना शुरू हो जाता है, क्योंकि ऑयल की डेंसिटी रेफ्रिजरेंट की डेंसिटी से ऑलवेज ज़्यादा होती है। तो ऑयल तो वेपराइज होकर ऊपर नहीं जा सकता, तो ऑयल तो नीचे ही जमा हो जाएगा, और नीचे जमा हुआ ऑयल जो है उसको कंप्रेसर में जाने के लिए जगह चाहिए। इसके लिए एक्यूमुलेटर में एक छोटा सा होल होता है। इस होल के थ्रू वो ऑयल जो है बूंद बूंद ऑयल कंप्रेसर में के सक्शन के थ्रू कंप्रेसर में वापस जाना शुरू हो जाता है, और इसके लिए एक्यूमुलेटर में एक छोटा सा होल होता है जिसको हम कहते हैं ऑयल ब्लीड होल। एक्यूमुलेटर को स्टडी करने के बाद में आपको सामने कंप्रेसर नज़र आ रहा है। अब मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि कंप्रेसर में रेफ्रिजरेंट जो है वो अंदर कहाँ से आता है। तो आपको अगर यहाँ पे दिखेगा, यहाँ पे आप देख सकते हो इसके सिलेंडर बोर में ऊपर के साइड में एक छोटा सा होल है, और उस होल से, इस सक्शन लाइन से कनेक्टेड होल है। मैं स्क्रू ड्राइवर से आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। स्क्रू ड्राइवर का जो टिप आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे, देखो यहाँ पे एक होल नज़र आ रहा है आपको स्क्रू ड्राइवर की टिप से,
और यहाँ से गैस जो है वो सिलेंडर बोर में एंटर करती है। तो ये सक्शन होल हो गया और यहाँ से गैस जो है, ये जो एम्प्टी स्पेस आपको नज़र आ रहा है, ये सिलेंडर बोर है और इस सिलेंडर बोर में गैस एंटर करती है। तो ये जो आपको होल नज़र आ रहा है जहाँ पे स्क्रूड्राइवर का टिप मैंने डाल दिया है, ये सक्शन हो गया इस कंप्रेसर का। कंप्रेसर का फंक्शन समझने से पहले हम कंप्रेसर के पार्ट्स को फिर से एक बार स्टडी कर ले। ये जो कंप्रेसर की साइड में आपको नज़र आ रहा है, इसको हम कहेंगे हाउसिंग। बीच में जहाँ पे गैस कंप्रेस होती है इसको कहते हैं सिलेंडर बोर। ये जो राउंड पोर्शन है इसको रोलिंग पिस्टन या इसको रोलर कहा जाता है। बीच में जो शाफ्ट है इसको एक्सेंट्रिक शाफ्ट कहा जाता है, क्योंकि ये जो शाफ्ट का पोर्शन है सेंटर से थोड़ा सा हटके है। और ये जो है इसको ब्लेड या फिर वेन कहा जाता है। और वेन के बैक साइड में यहाँ पे एक स्प्रिंग लगी होती है और ये वेन स्प्रिंग लोडेड होती है। कंप्रेसर के पार्ट को स्टडी करने के बाद में अब हम कंप्रेसर का वर्किंग देखेंगे। तो एज्यूम करो अभी ये कंप्रेसर इस पोजीशन में है। जैसे मैंने बताया था यहाँ पे एक होल है जिसको हम लोग ने ऑलरेडी देखा था। यहाँ से जो गैस है या रेफ्रिजरेंट है वेपर फॉर्म का, वो एक्यूमुलेटर से यहाँ पे आना शुरू कर देगा। तो अब देखो इनिशियली सिलेंडर बोर का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है। वॉल्यूम ज़्यादा होने की वजह से सिलेंडर बोर का जो प्रेशर है यहाँ पे कम होगा। प्रेशर के कम होने से जो एक्यूमुलेटर से गैस आएगी वो यहाँ पे एक्यूमुलेट या जमा हो जाएगी यहाँ पे, क्योंकि यहाँ का वॉल्यूम ज़्यादा है और यहाँ का प्रेशर कम है। तो धीरे धीरे गैस यहाँ पे एंटर करना शुरू हो जाएगी। ये जो रेफ्रिजरेंट है वो लो प्रेशर लो टेम्परेचर का वेपर रेफ्रिजरेंट होगा, वो इवेपोरेटर या एक्यूमुलेटर से आया हुआ वेपर फॉर्म का रेफ्रिजरेंट है। उसके बाद में ये जो रोलर है, ये रोलर आगे घूमना शुरू कर देगा। तो यहाँ पे मैं रोलर को आगे रोटेट कर रहा हूँ। रोटेट करने के बाद आप इस चीज़ को नोटिस कर सकते हो, जैसे जैसे रोलर आगे बढ़ेगा वैसे वैसे वॉल्यूम धीरे धीरे कम होते जाएगा। देखो यहाँ पे रोलर की वजह से, रोलर के घूमने की वजह से आगे का वॉल्यूम धीरे धीरे कम होते जा रहा है। ओके, तो वॉल्यूम यहाँ पे कम होने लगा, आगे जाके वॉल्यूम बहुत कम हो गया। अब वॉल्यूम कम होने की वजह से यहाँ पे गैस का प्रेशर जो है धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है। साथ ही में ये जो वेन है या फिर इसको हम ब्लेड कहते हैं, ये ब्लेड यहाँ का जो हाई प्रेशर गैस है इसको यहाँ पे आने नहीं देती। ये डिवाइडिंग का काम करती है। हाई प्रेशर रेफ्रिजरेंट यहाँ पे होता है और लो प्रेशर लो टेम्परेचर का रेफ्रिजरेंट यहाँ पे होता है। और मैं इसको रोलर को आगे बढ़ाता हूँ, जैसे जैसे रोटेट होते जाएगा वॉल्यूम और कम होते जाएगा और फाइनली जब रोलर इस पोजीशन में आएगा तो यहाँ पे टोटली गैस टोटली प्रेशराइज होगी रहेगी। यहाँ पे वॉल्यूम बिल्कुल कम हो गया है और गैस जो है पूरी तरीके से हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर की हो चुकी है। और फिर हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर की गैस नीचे एक होता है डिस्चार्ज वाल्व, उस डिस्चार्ज वाल्व को ओपन करके डिस्चार्ज लाइन से कंडेंसर में चली जाती है। अभी मैं स्क्रीन पे आपको जो कंप्रेसर है उसका डिस्चार्ज वाल्व बताने की कोशिश करूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है इसको हम डिवाइडिंग वेन या वेन कहते हैं या फिर इसको ब्लेड भी कहा जाता है। उसके लेफ्ट साइड में देखोगे तो स्क्रूड्राइवर का टिप देखो, यहाँ पे जो खुल रहा है वो है डिस्चार्ज वाल्व। इसको हम एक चेक वाल्व भी कह सकते हैं। डिस्चार्ज साइड में सिर्फ वॉल्व लगा होता है। जब गैस का प्रेशर बढ़ता है, रेफ्रिजरेंट का प्रेशर बढ़ता है, तो रेफ्रिजरेंट इस वॉल्व को ओपन करके यहाँ से डिस्चार्ज लाइन से फिर कंडेंसर में चला जाता है। तो इस तरीके से कंप्रेसर गैस कंप्रेस करके डिस्चार्ज वॉल्व से गैस डिस्चार्ज होकर कंडेंसर में चला जाता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, और आपको ऐसे और वीडियो देखने हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।